सबसे पहले साउंड इफेक्ट सुन लो। इस तरह के साउंड इफेक्ट रील्स और व्लॉग्स में यूज होते हैं, बिल्कुल फ्री हैं, नो कॉपीराइट। इनको डाउनलोड कैसे करना है, यूज कैसे करना है, इस वीडियो में बताता हूँ। कोई भी ब्राउजर ओपन करें और सर्च करें माई इंस्टेंट। जो पहली वेबसाइट आपके सामने आती है उस पर क्लिक करें और मुख्तलिफ साउंड इफेक्ट आपके सामने आ जाते हैं। जो भी डाउनलोड करना है उसके फ़ोन पर क्लिक करें, उसके बाद डाउनलोड MP3 पर क्लिक करें और उसको अपने मोबाइल में डाउनलोड कर लें। वीडियो एडिटिंग के लिए जो ब्राउज़र कोई भी एडिटिंग ऐप आप यूज़ करते हैं उसे खोल लें। मैं काइनमास्टर से वीडियो एडिटिंग करता हूं, तो मैंने काइनमास्टर को ओपन किया है। यहाँ पे मुझे ऑडियो का ऑप्शन दिख रहा है, मैं इस पर क्लिक करता हूं और फिर मुझे माई फाइल्स का ऑप्शन मिल जाएगा। मैं इसमें जाऊँगा। साउंड्स को डाउनलोड किया है, वो सारे मेरे सामने हैं। इनको मैं अपनी वीडियो में यूज़ कर सकता हूँ। मैंने ये वाला साउंड इफेक्ट डाउनलोड किया था। यहाँ से प्लस पे क्लिक करके मैं इसको ऐड कर दूंगा। इस तरह आप भी कर सकते हो। सिर्फ अच्छी वीडियो एडिटिंग से कुछ भी नहीं होगा। जब तक आप अच्छे थंबनेल नहीं एडिट करोगे आपकी वीडियो कोई क्लिक नहीं करेगा। तो अभी ये वीडियो देखो और थंबनेल एडिट करना सीखो।